उसका चैप्टर 6 पढ़ेंगे, द ब्राउनिंग वर्जन रिटन बाय टेरेस रटिगन. दिस इज द चैप्टर दैट इज रिलेटेड टू द स्कूल एटमॉस्फेयर. सी द मेन कैरेक्टर्स. वन इज मिस्टर क्रॉकर हैरिस हु टीचेस बैटिंग लैंग्वेज. सेकंड इज मिस्टर फ्रैंक हु इज द साइंस टीचर. एंड थर्ड वन इज द टैको. टैको इज अ यंग बॉय हु इज वेटिंग फॉर हिज रिजल्ट. So what happened on the last day of his school session? Tadpole arrived in the school and he was waiting for his class teacher, Mr. Crocker Harris. Then, why he was there? Why he was on the last day of his school session? Because Mr. Crocker Harris, the writing teacher, he gave him a punishment. One day Tadpole was absent. He was ill. He was one day absent. That's why. As a punishment, Mr. Crocker Harris had given him to do extra work on the last day of his school session. So here you will see that how a teacher thinks about other teachers and how a student thinks about other students. This is about a school atmosphere, and this chapter is an extract. Actually, this is an extract. That's it. What is the extract? Extract is a small portion taken from a book. So this chapter, the Browning version, is not about the Robert Browning. It is actually the small portion taken from a book, Agamemnon. Agamemnon is a Greek story. It is written in the Greek language. So it is a Greek tragedy. So this small portion is written by Terence Rattigan, but it is taken from a book. By Robert Browning, a book that is written by Robert Browning, and the book name is Agamemnon. Agamemnon is a Greek tragedy, and Terence Rattigan has translated the book into English language. So you should try to understand that the original book that is Agamemnon. The original book that is Agamemnon is written by Robert Browning, and the English version of the same book is translated by Terence Rattigan. That's why the chapter's title is the Browning version. You can see the title of the chapter is the Browning version because it is translated by Terence Rattigan from Robert Browning book Agamemnon. So let's start. Tadpole or Frank, Mr. Frank is a science teacher. Tadpole is a young boy, and Mr. Crocker is a Latin teacher. It means he teaches Latin language. So there are some differences between Mr. Crocker and Mr. Frank. Mr. Frank is a young teacher, and Mr. Crocker is a very old guy, very serious type teacher. So there is a controlling power in his hand. Mr. Crocker Harris had a controlling power in his hand because all the students are afraid of him and they could not be avoided any of what had given by Mr. Crocker Harris. Mr. Crocker Harris teaches Latin language, but all the students are very afraid of that. They are afraid of his teaching style. And Mr. Frank is a science teacher. He is a very young man, but he had some jealousy inside his soul. Mr. Frank ke andar ek jealousy hai. Mr. Crocker Harris ko lekar. Mr. Frank jo sochte hain, unka ye manna hai ki jo Crocker Harris hai, unke andar itna controlling power kaise hai? Aur ye jo Mr. Frank hai, ye inke andar controlling power nahi hai. Wo science padhate hain. To जब देखते हैं कि टैडलो स्कूल की लास्ट दिन मिस्टर क्रॉकर हैरिस के इंतजार कर रहा है तो रीजन पूछते हैं. तो टैडलो बताता है कि रीजन ये है कि मिस्टर क्रॉकर हैरिस ने मुझे आदेश का वक्त दिया हुआ है. तो मिस्टर फ्रैंक ने पूछा कि आज तो रिजल्ट डिक्लेरेशन डे है. तो टैडलो ने कहा हाँ रिजल्ट डिक्लेरेशन डे है, लेकिन चूंकि मैं पिछले हफ्ते बीमार था इसीलिए मुझे एक्स्ट्रा वर्क दिया गया एज ए पनिशमेंट. तो मिस्टर फ्रैंक ने उससे कहा कि कब तुम्हें कब तक के लिए इंतजार करना पड़ेगा. तो उसने कहा हाँ सर, आप तो जानते हैं मिस्टर क्रॉकर हैरिस कैसे हैं. तो एक
स्मार्ट स्टूडेंट के बारे में बताता है। पहले तो मिस्टर क्रॉकर इसको बुराई करता है, फिर उसको लगता है कि ये जो फ्रैंक है ये उसकी बात को आगे बढ़ा सकते हैं, तो उसका नेक्स्ट क्लास में रिव्यू होना कैसे हो जाएगा। जो टैपलर है वो फिफ्थ स्टैंडर्ड में और नेक्स्ट क्लास में जाना है, तो नेक्स्ट क्लास में कब जाएगा जब रिजल्ट उसको मिलेगा, और रिजल्ट मिस्टर क्रॉकर हैरिस ने दिया नहीं है, इसलिए वो मिस्टर क्रॉकर हैरिस ने दिया है। और फ्रैंक को अब ये मौका मिल जाता है मिस्टर क्रॉकर हैरिस का बुराई सुनने का, तब वो उसको डिस्क्रेस करते हैं, कहते हैं कि मिस्टर क्रॉकर हैरिस के बारे में कुछ बताओ। तो टैबलो उनकी आवाज की नकल करके सुनाता है और फ्रैंक को बहुत मजा आता है, दो तीन बार सुनते हैं। तो यहाँ पर टैबलो एक और यूज करता है, वो है सैडिस्ट। वो कह रहा है कि कुछ टीचर हमारे यहाँ सैडिस्ट है। इनडायरेक्टली वो मिस्टर फ्रैंक को कह रहा है कि कुछ टीचर है जो यहाँ पे सैडिस्ट है। तो मिस्टर फ्रैंक पूछता है कि ये सैडिस्ट क्या होता है, तो टैबलो ने बताया कि सैडिस्ट वो व्यक्ति होता है जो दूसरे को कष्ट देकर और खुद प्रसन्नचित रहता है। तो जो मिस्टर फ्रैंक है वो मिस्टर क्रॉकर हैरिस की बुराई से खुश है, इसीलिए टैबलो के नजर वो सैडिस्ट है। लास्ट में एक और कैरेक्टर आती है, वो है मिस्टर क्रॉकर हैरिस की वाइफ मिली क्रॉकर हैरिस। उसका भी कैरेक्टर मिस्टर क्रॉकर हैरिस का अपोजिट है, वो बहुत ही सॉफ्ट नेचर की है, वो आती है वो यंग भी है ब्यूटीफुल भी है। यहाँ पर देखेंगे मिस्टर क्रॉकर हैरिस की जो पर्सनैलिटी है वो बुरे व्यक्ति की है, और जबकि मिली क्रॉकर हैरिस बहुत ही यंगर है तो वो जो है बहुत कूल है। जब वो लास्ट में आती है तो उसने कहा कि आप मेरे हस्बैंड का वेट कर रहे हो, कोई फायदा नहीं, वो अकाउंटेंट के पास गए हैं। तो टैपो ने कहा, टैपो ने कहा कि हाँ आज उन्होंने कहा था आने के लिए, तो मिली क्रॉकर हैरिस ने कहा कि जाओ कुछ घूम के आओ। तो उसने कहा नहीं, बिना मिस्टर क्रॉकर हैरिस के पूछे वो कहीं बाहर नहीं जा सकता है। तो मिली क्रॉकर हैरिस ने कहा कि ठीक है, तो ये दवा तो कर चलो और जाकर मुझे दवाई ले लिया। इसका टैपो चला जाता है। तो आप देखेंगे इस चैप्टर में क्या क्या दिया है, इसमें मिस्टर फ्रैंक मिस्टर क्रॉकर हैरिस के बिहेवियर के बारे में दिया है, एक स्टूडेंट स्कूल के बारे में क्या सोचता है वो दिया है, और जो लिटरेचर के टीचर है वो और साइंस के टीचर है इनको ले